हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है जैगवार। इसमें कस्टमर जी का कंप्लेन है कि इंजन ऑयल लीकेज है और कार के अंदर मिसिंग है। तो सबसे पहले मैं कार को स्टार्ट करता हूं और कार को स्टार्ट करने के बाद दिखाता हूं इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे कि देख सकते हैं आप लोग, मैंने स्कैनर लगाया है और कार का इग्निशन ऑन रखा है और कार के अंदर इंजन मिसफायर हो रहा है। तो चेक करते हैं क्या फॉल्ट कोड शो करता है। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, मैंने पीसीएम में रीड किया है, सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्टेड। इसमें 1 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है, इसके वजह से कार हमारी मिसफायर हो रही है। और बाकी ये सिलेंडर 3 ग्लो प्लग सर्किट ओपन 1 2 3 4 5 6, ये 6 सिलेंडर है। 6 की 6 सिलेंडर का ग्लो प्लग सर्किट ओपन दिखा रहा है, तो इसको भी मैं चेक करने वाला हूँ। और टर्बो चार्जर बूस्ट प्रेशर लो का फॉल्ट कोड भी जनरेट हो रहा है, तो इसको भी मैं चेक करने वाला हूँ। देख सकते हैं आप लोग, इतना फॉल्ट कोड है। तो इसको जैसे ही इरेज करते हैं वैसे ही कार को स्टार्ट करके जैसे ही थोड़ा रेस करते हैं फिर से सारे फॉल्ट कोड शो करने लगते हैं। तो मैं इंजन कंपार्टमेंट की तरफ चलता हूँ और इसका 1 नंबर इंजेक्टर खोलता हूँ और बाकी ये जितने ग्लो प्लग सर्किट का फॉल्ट कोड आ रहा है वो सब चेक कर लेता हूँ। तो आज की इस वीडियो में बने रहें, ये फॉल्ट को सॉल्व कैसे करते हैं। देख सकते हैं आप लोग, कार मेरी स्टार्ट है और किस तरीके से इंजन मिसफायर हो रहा है, इंजन हिल रहा है। और अंदर फॉल्ट कोड शो कर रहा है रेस्ट्रिक्टेड। गाड़ी लीन मोड में चली जाती है, वाइब्रेशन हो रहा है, इंजन झटके दे रही है। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, ये V6 है, 3 सिलेंडर इधर दिया है और 3 सिलेंडर इधर दिया है। तो इसमें 1 नंबर का फॉल्ट कोड जनरेट हो रहा है, वो मैं खोल के निकालने वाला हूँ क्योंकि 1 नंबर का फॉल्ट कोड शो कर रहा है। ये वाली सॉकेट तो पूरा लगा हुआ है प्रॉपर, तो मैं इसको खोल के बाहर निकालता हूँ, फिर इसका कंडीशन चेक करेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। और कार के अंदर कंप्लेन है कि ऑयल लीकेज भी हो रहा है। देख सकते हैं आप लोग, ऑयल लीकेज का भी प्रॉब्लम है, तो वो भी सॉल्व करेंगे। इधर भी देख सकते हैं आप लोग, अंदर साइड कितना ज़्यादा ऑयल लीकेज है, तो इसको प्रॉपर करके देंगे जो भी है। इंजेक्टर खोलना शुरू कर दिया हम लोग। देख सकते हैं आप लोग, ये रिटर्न पाइप है, ये रिटर्न पाइप निकाल के ले रहा हूँ मैं। इसमें कैसा है, ये इसको बॉडी खींचना होता है। ये देखिए, ये बंद हो गया, इसको ऐसे खींचेंगे तो एक कवर इसका ऊपर आएगा। नोज प्लायर से खींचेंगे तो बेटर आता है, यहाँ से निकलता है। तो मैं दोनों साइड का खोल के ले लेता हूँ। एक इंजेक्टर खोल के मैंने निकाल दिया, बाकी रिटर्न पाइप वगैरह सब मैंने खोल दिया है, कपलर वगैरह सब निकल चुका है। ये रहा मेरा एक इंजेक्टर, मैंने खोल के निकाला है। इसी प्रकार से ये दोनों भी निकालेंगे। थोड़ा ये दोनों जाम है तो घुमा घुमा के इजीली निकालना पड़ेगा क्योंकि इसके पार्ट्स बहुत महंगे हैं। देख सकते हैं आप लोग, इसके पाइप हैं, पाइपलाइन भी मैंने खोल के निकाल दिया है और ये तीनों का भी मैंने खोल दिया है, पाइपलाइन वगैरह, सॉकेट, रिटर्न पाइप। अब इसको भी बाहर निकालेंगे, ये थोड़ा जाम है। उसके बाद से इसका टाइपिंग कवर खोलेंगे। यहाँ का रेल भी मैंने खोल दिया है कंप्लीट सेट। ये जैगवार का EGR यूनिट है। मैं इंजेक्टर बाहर निकाल लेता हूँ और इसको सर्विस कराएंगे क्योंकि इसमें इंजन मिसफायर हो रहा था। 1 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा था। देखते हैं 1 नंबर बनने लायक है कि नहीं तो 1 नंबर रिप्लेस करेंगे और बाकी ये 5 खोल के सर्विस कराएंगे। टाइपिड कवर का एरिया मैंने क्लीन करके ले लिया है, देख सकते हैं आप लोग। पेट्रोल से अच्छी तरीके से क्लीन किया मैं क्योंकि ये एरिया से ज़्यादा ऑयल लीकेज था
और टाइपिड कवर पैकिंग भी नया मैंने डाल दिया इसमें। ये जर्मन कंपनी का टाइपिड कवर पैकिंग है, तो इसको मैं फिट करके ले लेता हूँ। एरिया काफ़ी क्लीन कर लिया मैंने पेट्रोल से। टाइपिड कवर पैकिंग फिटिंग कर लेते हैं। और 6 के 6 इंजेक्टर इसका मैंने दिया है सर्विसिंग के लिए। सर्विसिंग होके आएगा तब उसको फिटिंग करेंगे, तब तक ऑयल लीकेज का काम मैं कर रहा हूँ। टाइपिड कवर पैकिंग फिटिंग कर दिया मैंने। अब इसका इंजेक्टर का वेट कर रहा हूँ। इंजेक्टर जैसे ही आएगा फिर फिटिंग कर दूंगा उसको भी, फिर कार को स्टार्ट करेंगे। देख सकते हैं आप लोग, इसमें खोल फिटिंग बहुत ज़्यादा दिया है। टाइपिड कवर खोलने निकालने में बहुत मचांड है, बैठता नहीं जल्दी। इसको एकदम प्यार से बिठाना होता है, क्योंकि इसमें वैक्यूम लाइन बहुत ज़्यादा दिया है और ऊपर से डीजल का लाइन भी दिया है, वायरिंग भी बहुत ज़्यादा दिया है। तो खींचातानी नहीं होना चाहिए, प्यार से निकलना चाहिए। तो इसी प्रकार से आप लोग खोल सकते हैं और बिठा सकते हैं। फाइनली फ्रेंड्स, इंजेक्टर सर्विस होके आया है। इंजेक्टर रेल उसका पाइप मैंने फिटिंग कर दिया है। थोड़े बहुत वायरिंग भी मैंने लगा दी है और ये साइड कवर वगैरह सब फिटिंग करके ले लिया हूँ। देख सकते हैं आप लोग, इसका मैनीफोल्ड का पाइप भी मैंने लगा दिया। और ये रहा राइट साइड का इंजेक्टर पाइप, इंजेक्टर वगैरह सब कंप्लीट लगा दिया है। सभी पाइप्स लगा दिए मैंने। अब इसी पोजीशन में एयर ब्लीड करेंगे। एयर ब्लीडिंग करके ले लिया मैंने। 6 इंजेक्टर फिटिंग कर लिया है, एयर ब्लीडिंग भी कर लिया। ध्यान रखें, एयर ब्लीडिंग करते समय इसका कपलर डिस्कनेक्ट कर दे, उसके बाद से एयर ब्लीडिंग करें। जब एयर ब्लीडिंग कंप्लीट हो जाए तब जाके कपलर लगाएं इसका। और ये साइड से भी मैंने सब फिटिंग कर दिया, एयर ब्लीडिंग भी कर दिया है। देख सकते हैं आप लोग, सब कुछ फिटिंग हो चुका है। पहले कार के अंदर मिस फायर हो रहा था, इसके लिए मैंने 6 इंजेक्टर सर्विस कराए खोल के। अब स्टार्ट करके चेक करते क्या फॉल्ट कोड आता है और क्या पहले जैसे कार के अंदर मिस फायर है क्या। पहले कार हमारी वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा कर रही थी, नॉकिंग भी कर रही थी, झटके दे रही थी। तो कार को हम स्टार्ट करेंगे। देखिए थोड़ा सा लंबा सेल्फ लिया और कार मेरी स्टार्ट हो गई। अब इसमें चेक करेंगे कोई इंजेक्टर लीकेज वगैरह तो नहीं है, डीजल वगैरह तो नहीं लीक हो रहा है। फिर जाके इसमें एयर का प्रेशर देंगे ताकि पूरा एरिया क्लीन हो जाए। बहुत से इंजेक्टर्स में फिटिंग करने के बाद कंप्लेन आती है बैक लीकेज का, कंप्रेसर बैक मारता है। इसमें ऐसा कुछ दिख तो नहीं रहा है, सब कुछ प्रॉपर मैंने फिटिंग किया है। तो क्या है, थोड़ा बारिश का भी टाइम है, इसके लिए दिक्कत होता है। कार बिल्कुल साइलेंट है, मैंने कूलेंट भी फिलअप कर लिया है। और इस तरफ से भी ध्यान देंगे, कोई भी इंजेक्टर में बैक लीकेज तो दिख नहीं रहा है, बैक कंप्रेसर लीकेज भी नहीं दिख रहा है, डीजल लीकेज वगैरह भी नहीं है। एक बोल्ट यहाँ फिटिंग करना बाकी रह गया है, मैं फिटिंग करके ले लेता हूँ। कार तो मेरी स्टार्ट हो गई है। अब कार का इंजन स्कैन करता हूँ, देखता हूँ इसमें फॉल्ट कोड क्या शो करता है। पहले मल्टीपल सिलेंडर और 1 नंबर का ज़्यादा शो कर रहा था, रिजेक्ट मारने के बाद भी 1 नंबर बार बार आ जा रहा था, पेंडिंग दिखा रहा था। तो चलते स्कैन करने। कार स्टार्ट है, देख सकते हैं आप लोग। क्लस्टर मीटर पे तो कोई लाइट नहीं आ रहा है। कार को थोड़ा रेस करेंगे। अब मैं कार को बंद कर लेता हूँ। कार बंद हुई। अब फिर से एक बार स्टार्ट करके चेक करेंगे कि लॉन्ग सेल्फ है क्या। ब्रेक पेडल प्रेस किया मैंने, कार हुई स्टार्ट। क्लस्टर मीटर पे सारी लाइट्स आके चले गए, सिर्फ सीट बेल्ट का लाइट आ रहा है और पार्किंग का लाइट शो कर रहा है, देख सकते हैं आप लोग। अब इसको थोड़ा रेस करेंगे।
क्लस्टर मीटर पे तो कोई फॉल्ट कोड ऐसा दिखा नहीं रहा है। फिर भी एक बार कार को मैं रन करने के बाद एक बार स्कैनर लगाऊंगा और चेक करूंगा कि कोई DTC शो तो नहीं कर रहा है। अभी RPM भी बराबर ले रही है, फिर भी कोई क्लस्टर मीटर पर लाइट नहीं आ रहा है और कार के अंदर ज़रा भी वाइब्रेशन नहीं है। फिर भी इसका फॉल्ट कोड एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। कार स्टार्ट है, वाइपर का कवर वगैरह, वाइपर प्लेट वगैरह सब फिटिंग हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग। ये थोड़ा पानी गया है साइलेंसर के ऊपर, इसके लिए धुआं निकल रहा है हल्का हल्का। बाकी कार में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कार एकदम स्मूथ चल रही है। मैंने ट्रायल भी लिया इसका, ज़रा भी नॉकिंग नहीं। साउंड भी इसका सुन सकते हैं आप लोग, साउंड एकदम स्मूथ है। जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, कार में अभी रनिंग करके आया। कम से कम 20 से 25 किलोमीटर मैंने रन किया इसको। बारिश का टाइम है, इसके लिए मैंने शूटअप नहीं लिया। क्लस्टर मीटर पे अभी कोई लाइट नहीं है। कार 20 से 25 किलोमीटर मैंने रन किया, अभी भी क्लस्टर मीटर एकदम क्लियर है और स्कैनर मैंने कनेक्ट किया है। अब रीड करके देखेंगे क्या फॉल्ट कोड शो करता है। जैगवार सेलेक्ट करता हूँ मैं, ओके। ऑटोमेटिक सिलेक्शन, विन नंबर रीड करेंगे, ओके, यस। डाटा लोडिंग हो रहा है। कार मैंने स्टार्ट ही रखा है, देख सकते हैं आप लोग। लोडिंग हो गया। डायग्नोसिस में जाएंगे, ऑटो सिलेक्शन, ऑटो स्कैन करेंगे तो अभी 100% होएगा यहाँ पे, तब जाके PCM शो करेगा। उसके अंदर रीड करके देखते हैं क्या फॉल्ट कोड शो करता है। कार के अंदर सिलेंडर 1 का फॉल्ट कोड शो कर रहा था, इंजन मिसफायर हो रहा था। कस्टमर जी कार जैसे ही उठाते थे झटके दे के उठती थी, उनका कंप्लेन था। अभी कार के अंदर कोई वाइब्रेशन नहीं है, पहले बॉडी पूरा कांप रही थी। हंड्रेड % हो गया तो हम जाएंगे इसमें PCM में, पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल, देख सकते हैं आप लोग। ट्रबल कोड आर नॉट डिटेक्टेड, कोई फॉल्ट कोड नहीं है और कार मेरी अभी भी स्टार्ट है। मैं रेस करता हूँ। जैसे यहाँ पे 3000 RPM तक टच होता था तो पावर रिस्ट्रिक्टेड का फॉल्ट कोड क्लस्टर मीटर पे शो करता था। अभी ऐसा कोई फॉल्ट कोड शो नहीं कर रहा है। एक बार और बैक करेंगे और PCM में चेक करेंगे। ट्रबल कोड आर नॉट डिटेक्टेड। सो फ्रेंड्स, हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और क्लस्टर मीटर भी क्लियर है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कोई भी आप लोगों का सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।